पास आ जाओ। तो कृष्ण भी इसी तरह है, आप कितने भी पतित हो, कुछ भी हो, आप उनके पास जाइए, वो आपको ज़रूर अपनाएँगे। आपके पास पैसा नहीं है, वो अपनाएँगे। आपके पास सगे-संबंधी रिश्तेदार नहीं है, बेटे परिवार नहीं है, कृष्ण अपनाएँगे, जो आपको हर परिस्थिति में सँभालने के लिए आपके साथ हैं। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा परिणाम तो आप जल्द लीजिए। तो हम आगे बढ़ते हैं बिल्कुल हमारे सही। साथ हैं हमारे सभी जो भी माताजी जिनको गाइड करके और जिनको टिप्स देने में बड़ी पसंद होती है। तो माताजी से हर बात की तरफ जाएँ, सुनने के लिए इच्छा है। तो प्लीज़ माताजी मैं बोलना चाहती हूँ कि ये आप बताते हैं मतलब हम इसकी चीज़ें सीखती हूँ, अगर इतनी बात होते हैं तो मैं कृष्ण के लिए इम्प्रूव होने की कोशिश करती हूँ और जितना लोग इनमें कुछ सेवा कर सकती हूँ, मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि ये काफ़ी सेवा होती है शादी में। तो मैं ये कहना चाहूँगी इस बात के बारे में कि मैं जब भक्ति में नहीं थी, तो मैं म्यूज़िक मैं अपनी म्यूज़िक लवर हूँ, मैं बहुत सारे हिंदी मूवी सॉन्ग सुनती थी। तो